Thank you so much for having me, first of all. And my name is Isha Kansara, and I'm a big fan of Amazon Mini TV and especially Pocket Aces. I've worked with them for Filter Copy, and I just wish them all the very best to both Ayush and Barkha for their new show, and I hope that it brings a lot of joy in their life. Yes. I think now it's their time, and web series is something that everyone looks forward to. So, and Pocket Aces and Filter Copy and Dice Media, they've always been creating amazing content for the young generation. So I think it's just very hopeful when we see as actors that we get to see and we get to be a part of such amazing content. Of course, yes, that's why I'm here. I was not a part of the season 1 and 2 premieres, but since I'm here for the season 3, I'm really excited to watch with all of them, and I just wish all the best to everyone. Oh, yes. Iske aage bas bahut kuch kaam karne ka man hai. Obviously, engagement ho gayi hai. Now that my personal life is settled, I think, thank you very much. Now that the personal life is quite settled, I want to focus on my work life, and I really want to do some good work out there, work on web series or films, whatever great opportunities that I get. I wish to work with Dice Media for sure, so nothing is in pipeline as of now, but as soon as I get something, I will definitely let you know. Thank you. अरे काम ना यार, खुद ही बोल दूँ क्या? I'm very excited to watch season 3. One or two मैंने binge watch किया है, and अब mini TV पे आ रहा है, तो it's I feel like the quality is just gonna be much better, and like you can see it's really well organized. So yeah, very excited, very happy for Ayush and Barkha, and looking forward to watching this. Of course, bro, lot of excitement because one or two देख के मतलब ऐसे बहुत ही घरवाली feeling आई है, and you know it just feels like it's अपना ही show है. So three, I think the scale is bigger, so that's very cool. And yeah, I think everyone is excited. मेरे से ज़्यादा तो लोग excited हैं देखने के लिए. So yeah, अब नहीं बोल सकता ना मैं. But yeah, there is something in the pipelines, hopefully a film, but we'll see soon. Thank you, bro. Thank you.
We are both very excited, as you can see. This is our screening. This is our first screening. This is my first screening. This is also her first screening. With so many friends and family. Yeah. Yeah. So we're pretty excited for it. And season 3 is bigger than season 1 and 2. So we're really, really happy seeing our faces on all the LED screens over there. It's really a nice moment. अगर सीजन 1 में आपने इंडिविजुअल कैरेक्टर्स की जर्नी देखी, आई थिंक सीजन 2 में आपने वर्क और लाइफ में बैलेंस देखा, सीजन 3 में आप इंडिविजुअलिटी और रिलेशनशिप का बैलेंस देखेंगे और बहुत सारी और चीज़ें हैं। क्या हमने सालसा परफॉर्मेंस किया है वो एपिसोड 1 में, अब तो देखने वाले हो, अब तो मैं बता ही सकता हूँ। सो वो सब हो रहा है, देयर इज अ लॉट ऑफ डेप्थ व्हिच इज इन सीजन 3। सीजन 3 बहुत बड़ा है स्केल वाइज, सो चल, और एक्स का एंगल भी है इसमें, सो आई थिंक देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स। एंड आई थिंक एक यूट्यूब शो से हटके एक प्लेटफॉर्म ओटीटी शो पे आया, ओटीटी पे आया है सब, दैट वी आर एक्चुअली वेरी हैप्पी दैट अमेजोन मिनी टीवी हैज़ गॉट दिस। ये पहले यूट्यूब पे था, यूट्यूब से अब ये अमेजोन मिनी टीवी पे आया, वो भी अमेजोन मिनी टीवी भी फ्री ही है, बट द अमाउंट ऑफ स्केल द प्रमोशन एंड एवरीथिंग व्हिच इज़ हैपेंड इज ऑब्वियसली एट अ वेरी बिग लेवल एंड वी आर रियली हैप्पी अबाउट दैट बिकॉज BFA इज अ स्टोरी व्हिच इज वेरी क्लोज टू आवर हार्ट्स एंड इट स्टार्टेड वेरी स्मॉल बट नाउ इट्स बिकम दिस इज, ऐसे नहीं सोचा था। आई थिंक PFA की वी बीन ब्लेस्ड क्योंकि PFA की जो फॉलोइंग है राइट फ्रॉम द फर्स्ट सीजन काफ़ी सही फॉलोइंग रही है, लोगों ने बहुत प्यार दिखाया है और वो फर्स्ट सीजन से लेके सेकंड सीजन से लेके थर्ड सीजन तक हमेशा जुड़े हुए हैं, यू नो दे हमेशा थ्रू आउट उनका प्यार कंसिस्टेंट रहा है। सो आई थिंक ट्रेलर का भी रिस्पॉन्स काफ़ी अमेजिंग था एंड होपफुली सीजन का भी रिस्पॉन्स अच्छा होगा। होपफुली या बस यही सेम यही बोला, मतलब वी जस्ट वांट दैट जैसे यूट्यूब पे लव मिला था वैसे ही अमेज़न मिनी टीवी पर भी मिले बिकॉज प्लेटफॉर्म शिफ्ट है, सो ऑडियंस आई होप एक्सेप्ट इट एंड गिव इट द सेम लव दैट दे हैव बीन गिविंग इट ऑन यूट्यूब। वन टू और थ्री वो तो वास्ट हो गया ना, बट बहुत इंटरेस्टिंग मोमेंट्स थे। बरखा बहुत प्रैंक करती है, तो हमारा सेट वॉज ऑलवेज अ मिस्टीवियस सेट, शी इज़ अ वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइंड, सो जब भी हम शूट करते तो ऐसे लगता नहीं था कि हम शूट कर रहे हैं, इट यूज़ टू बी अ ब्रीज। PFA हमेशा नाइट शूट्स होता था, तो बता दे PFA, हाँ आई थिंक वी ऑलवेज हैड, बहुत कॉफ़ी आती थी सेट पे, बहुत प्रैंक्स होते थे सेट पे, आई थिंक बहुत गेम्स भी होते थे क्योंकि हम सारे लोग काफ़ी अच्छे फ्रेंड्स बन गए थे बाई दी एंड ऑफ इट। Anything in pipeline? Please go ahead. Please go ahead. Okay, so I have a film which is called Kacche Limbu, jo TIFF Toronto Film Festival mein open ho rahi hai abhi. So I'm very excited for that. Ek wo hai, Jio ne banayi thi wo film. Wo Radhika Madan ke saath hai. Shubham Yogi iske director hai. First time direct kar rahe hai. So that's going to TIFF. So we're very happy. I hope wahan se phir yahan aa jaye film. उसके बाद एक शो है लायंस गेट के लिए कॉल्ड -1, वो ख़त्म हो चुका है, वो भी आएगा दिसंबर जैन में, सो प्रीटी एक्साइटेड फॉर दीज टू थिंग्स। अभी मसाबा 2 सीजन 2 रिलीज हुआ था, उसके बाद द ग्रेट वेडिंग्स ऑफ मुन्नेस आया था बूथ पे, PFA की स्क्रीनिंग में है एंड पाइपलाइन में मैंने एक फिल्म की है मजा माँ, उसका नाम माधुरी दीक्षित के साथ है, हल्के में नहीं है एंड आनंद तिवारी हैज डायरेक्टेड इट, तो वो बाद में रिलीज होगी लेटर दिस ईयर, सो फिंगर्स क्रॉस फॉर दैट। थैंक यू सो मच थैंक यू। अरे सर
I'm so happy. This is my third collaboration with Dias Media, and this is my second show which is coming on Mini TV. And I couldn't be more than happy. जिस तरीके से शो बना है आयुष बरखा ने, जिस तरीके से काम किया है और मिनी टीवी पर रिलीज हो रहा है, और मिनी टीवी जिस तरीके से इसको ऑडियंस को पहुँचा रहा है और जिस तरीके से इसका पब्लिसिटी चल रहा है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है मुझे. दो तीन चीज़ें आई कि लोग बहुत इंतज़ार कर रहे थे सीज़न टू से सीज़न थ्री आने का. तो जब सीज़न थ्री का ट्रेलर आया तो पीपल वर रियली हैप्पी टू सी आयुष एंड बरखा सौर्य एंड सान्या अगेन टुगेदर. तो बहुत सारे लोगों से वो रिस्पॉन्स आया कि दोनों बहुत प्यारे लग रहे हैं, जो उनका क्यूटनेस है, जो केमिस्ट्री है उनकी, वो फिर से इस ट्रेलर में दिख रही है. सो दे आर वेरी ईगर टू सी सीज़न थ्री, क्योंकि ट्रेलर में वो सारी चीज़ें हैं जो शौर्य और सान्या से एक्सपेक्ट करते हैं, जो पीएफए से उनका ऑडियंस एक्सपेक्ट करता है. सीज़न थ्री में दो चीज़ें अलग हो रही है. एक तो हमने स्केल इसका बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है, बहुत ज़्यादा चीज़ें इस शो में हो रही है. सीज़न वन सीज़न टू बहुत ज़्यादा ऑफिस में और घर में हो रहा था, इस बार घर के बाहर भी और ऑफिस के बाहर भी बहुत सारी चीज़ें. और सेकंड ये है कि किसी भी सीरीज़ में कैरेक्टर की एक जर्नी होती है, जो इस सीज़न में आयुष और बरखा की हम अलग तरीके से, मतलब शौर्य और सान्या की एक अलग जर्नी, इंडिविजुअल जर्नी भी इस शो में देखेंगे. अब तक हम उन दोनों का एक साथ का जर्नी देख रहे थे, लेकिन एक इंडिविजुअल जर्नी भी इसमें देखने को मिलेगी. अमेज़ॉन मिनी टीवी मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा वाइडर रीच अभी उसको मिल रहा है, तो शायद जो यूट्यूब के ऑडियंस थे उससे भी ज़्यादा अभी, बिकॉज इट इज़ कमिंग ऑन OTT, दे आर प्रमोटिंग इट रियली वेल. तो बहुत ज़्यादा और वाइडर ऑडियंस तक ये शो पहुँचेगा. सो आई एम रियली हैप्पी कि ये बहुत जो पहले से भी इसके ऑडियंस है उससे ज़्यादा वाले मिलेंगे इनको. फॉर मी आई एम वर्किंग विथ डायस एंड द शो इज़ अगेन ऑन कमिंग ऑन मिनी टीवी ओनली. आई जस्ट कांट स्पीक अबाउट इट. थैंक यू. It's been a great journey with PFA, and Dice Media has been creating shows after shows. Ye hamara third premiere hai since May, and you know, Mini TV has been a big partner for us. So we are creating shows on our own YouTube channel as well as across OTT platforms. Mini TV pe ye hamara third show hai, and isi saal 3 aur shows aane wale hain. Which we'll announce soon. So it's been great. PFA, please find attached. Hamara ek bahut successful property hai. Iska teesra season hai and bahut excited hai hum ki aap log sab dekhe aur isko pasand kare. To season 3 ek bahut mature season hai. Shaurya aur Sanya ki journey aage move forward ho rahi hai. हमेशा इनकी जर्नी में कई कठिनाइयाँ आती हैं, वेदर इट्स वर्क रिलेटेड, वेदर इट्स अदर पीपल यू नो रिलेटेड. यहाँ पे एक बहुत इंटरेस्टिंग एक्स बॉयफ्रेंड उनकी लाइफ में घुसता है. सो आई थिंक बहुत थोड़ा ये अलग सीजन है और आप लोग को बहुत मज़ा आएगा. लड़ाई भी है, प्यार भी है, ड्रामा भी है. हमारा अभी घर वापसी रिलीज़ हुआ है हॉटस्टार पे, उसको बहुत ज़्यादा प्यार मिला है. आई थिंक इट्स बिकम वन ऑफ द बिगेस्ट शोज ऑन OTT प्लेटफॉर्म्स. तो वी आर वेरी एक्साइटेड अबाउट दैट. अभी हमारे दो शो और प्रोडक्शन में जा रहे हैं डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे. वन इज़ अ रीमेक ऑफ अ US शो एंड अनदर वन इज़ अ शो अबाउट अ कम्युनिटी. तो वेरी सून यू विल सी ऑल ऑफ दीज शोज आउट फ्रॉम डाइस मीडिया. Thank you so much.
I'm very excited, firstly because it's Amazon Mini TV, PFA is coming on Amazon Mini TV and so many good shows and films. My short film is also releasing on Amazon Sony TV, so Amazon Mini TV, so I'm very, very excited. Can't wait to watch PFA. About the trailer, it was so beautiful. I was shooting for something and I happened to watch the trailer. And it's so real, it's so relatable, how every couple functions. So I love watching that and I'm a sucker for love. So I'm very excited to watch PFA. मैं Amazon Mini TV के बारे में इतना कुछ कहना चाहती हूँ क्योंकि मेरी पिक्चर उस पर आ रही है. I am very excited and it just gives new people a chance to showcase their talent, yeah, nothing else. So it's just good, great, thank you. Yes, Dhavak is coming on Amazon Mini TV, which is releasing on the 30th of this month. So please watch Dhavak as well. Thank you. Thank you. यहीं से जाऊँ क्या? कहाँ से जाऊँ? डिस्टेंस है यार. क्या हो रहा है? I'm very excited. Ayush was saying this the other day कि अश्वसनी तो फैन है शो की. He wasn't wrong. I love the show. And एक और स्पेशल चीज है सीजन थ्री में दैट कुछ स्पेशल शायद हो सकता है. Oh my god! Oh my god! We don't know. We're dropping teasers right out here. So yeah. No, but Ayush and Barkha, both of them are really dear friends. And Dice Media and Pocket Aces, मतलब अब तो मतलब घर जैसा बन गया है. So anything that comes out from there is very special and exciting, and that's why we're here. And we're here for all the love and support. Yes. So all the best PFA Season 3 cast and crew. Lots of love. I'm not surprised at all. It's Ayush and Barkha. It's bound to get the most loved couple on the planet. The internet's couple they are. So it was bound to do this way. Yes. Very excited. I also have a show on Amazon Mini TV. It's called Adulting. So I have loved Mini TV since their birth. We were one of the first shows. So I'm watching it grow, thrive. I'm very excited for its future. Yeah, the best part about Amazon Mini TV is that it's free. Hai. Correct. Okay. Aur main middle class ladka hu. So
So, you know, middle class people love free stuff, and I'm just glad that somebody's doing that for us. यार मैं बहुत बहुत नर्वस हूँ एंड मैं आशा करता हूँ कि लोग जाकर ये फिल्म थिएटर में देखें. बहुत टाइम बाद ऐसा मौका मिला है दैट यू नो समबडी इज़ ट्रस्टिंग अ न्यू कमर विद अ फिल्म लाइक दिस. आई एम वेरी वेरी एक्साइटेड. तू बोलना यार. इट्स अ नो ब्रेनर. प्रीत कमानी वाज बोर्न टू बी अ हीरो और वो वापस अभी आ रहा है हमारे बड़े बड़े पर्दे पे. सो प्लीज वॉच मेरे लास्ट लव. आई एम सॉरी यस ऑनली ऑल ऑफ अस लाइक बरखा आयुष यशस्विनी Taro, Kano, all of us, we are from the same clan and we are doing so well for ourselves in life. That's so in general, we are happy and excited and out there to support each other. Yeah. So, yeah. So, middle class love is an up... middle class love is basically a coming of age story of this boy. This ko middle class se problem hai. And film mein romance hai, drama hai, comedy hai. So it's all in all, it's a Bollywood flavor that has been missing for a while in the theaters, and we are bringing that back with this film. Yeah. Thank you so much. Thank you. हाँ, मुझे कुछ पता नहीं है. कुछ quiz मत पूछना मेरे को. I have come here to watch the series for my friends Ayush and Barkha, and I also know that Mini TV has been doing a lot of great content, so I'm looking forward to everything. उसके बारे में मैं क्या कहूँगा. उसके बारे में जो makers हैं वो लोग कहेंगे. I'm sure they're happy because every piece of good content is finding new platforms, and Mini TV, like I said, has been doing great work, so looking forward to this. Yeah, thank you. Hello. Yes. Ha, I mean, I know Barkha and Ayush both, so I just felt ki आना ही पड़ेगा, देखना ही पड़ेगा. तीसरा सीजन इतना बड़ा है, पब्लिक से इतना प्यार मिला है, सो व्हाई नॉट कम हियर एंड कंग्रेचुलेट पर्सनली. काफ़ी लो है आपका ऑडियो. आई मीन इतना अच्छा रिस्पॉन्स आया तभी अमेजोन मिनी ने भी सोचा होगा कि यू नो लेट्स ब्रिंग इट ऑन आर प्लेटफॉर्म. So obviously it's a beautiful show. Congratulations to all the makers and the actors. हाँ तो मैं तो अच्छा रिस्पॉन्स मिल गया तो मैं क्या कहूँ कि नहीं एडिट अच्छा नहीं किया ऐसा बोलूँ मैं. मेरे को तो बहुत अच्छा लगा इसीलिए मैं यहाँ पर आया हूँ देखने के लिए पहला एपिसोड. हाँ जी हाँ जी. किसको फॉलो कर रहा हूँ मैं? खतरों के खिलाड़ी शो को फॉलो कर रहा हूँ. मोहित भाई की जर्नी एक्चुअली सब जन बहुत अच्छा कर रहे हैं. मोहित भाई है, जन्नत इज डूइंग वेरी वेल, तुषार भाई ही इज ऑल्सो डूइंग वेरी वेल. सो तुषार कालरा क्या बात कर रहे तू? क्वेश्चन पूछ के तू ये देखो नहीं पता तुषार कौन है यार? व्हाट द हेल यार ब्रो. हाँ सो आई मीन आई एम रूटिंग फॉर दीज गाइज. प्लीज गाइज सीजन देखिए. आई एम हियर फॉर दैट टू एंड इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है एंड ऑल द बेस्ट टू द मेकर्स और क्या. थैंक यू. फोटो बना दे फोटो. हाय. हेलो.
ट्रेलर तो बहुत प्यारा है. हाँ ट्रेलर बहुत अच्छा है. आई थिंक आई हैव येट टू वॉच प्लीज फाइंड अटैच. तो आई थिंक इट विल बी अ टोटल ब्लेसिंग टू सी दीज अमेजिंग एक्टर्स ऑन स्क्रीन. सो आई होप इट विल बी अ टोटल हिट. I think the journey of the duo just going through an office setup and then getting into love and relationships, it's definitely something I would look forward to. See, we are mad happy because our own show ka director Mandar sir is doing it. Yes, director. So this, that's yeah. another excitement level for us, and even watching Ayush or Barka, it's going to be very exciting. Yeah, lots of love for Ayush and Barka for this, and all the best, guys. Thank you. Thank you. Thank you. मेरे लिए तो बहुत स्पेशल है बिकॉज इट हैज़ टू पीपल दैट आई लव. मैं आयुष और बरखा दोनों की बहुत बड़ी फैन भी हूँ एंड आई हैपन टू ऑल्सो बी अ फ्रेंड. सो आई एम वेरी हैप्पी एंड प्राउड टू सी देयर फेसेस ऑन द पोस्टर एंड इट्स वेरी एक्साइटिंग. मेरे को शो देखना है. मैं बस देखने पूरा पूरा देखने के लिए बड़ी एक्साइटेड हूँ. बट सॉफ्ट स्पॉट तो मेरा है बरखा और आयुष के लिए. सो दैट थैंक यू.